देखो बच्चों, ये है क्लाउन नोज। इसे हिंदी में जोकर की नाक कहते हैं। ये लाल रंग की मजेदार होती है प्यारे बच्चों। ये देखो, ये है सर्कस टेंट। इसे हिंदी में सर्कस का तंबू कहते हैं। ये बड़ा और रंग बिरंगा होता है। ये सर्कस का तंबू है। अब ये देखो बच्चों, ये है ट्रैम्पोलिन। इसे हिंदी में उछलने वाला जाल कहते हैं। इस पर कूदकर मजा आता है। ये ट्रैम्पोलिन है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है टाइट रोप। इसे हिंदी में रस्सी कहते हैं। इस पर संतुलन बनाकर चलते हैं। ये रस्सी है, ये रस्सी है। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है जगलिंग बॉल्स। इसे हिंदी में उछालने वाली गेंदें कहते हैं। इन्हें हवा में उछालते हैं। ये जुगलिंग बॉल्स हैं। अब ये देखो बच्चों, ये है हुप रिंग। इसे हिंदी में घेरा कहते हैं। इससे करतब दिखाते हैं प्यारे बच्चों। ये घेरा है। ये देखो, ये है मैजिक वॉन्ड। इसे हिंदी में जादू की छड़ी कहते हैं। इससे जादू दिखाते ये हैं। जादू की छड़ी है। अब ये देखो बच्चों, ये है यूनिसाइकिल। इसे हिंदी में एक पहिए वाली साइकिल कहते हैं। इसे चलाना मुश्किल होता है। ये एक पहिए वाली साइकिल है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है फायर टॉर्च। इसे हिंदी में आग की मशाल कहते हैं। इससे खतरनाक करतब होते हैं। ये आग की मशाल है। देखो बच्चों, ये है सर्कस ड्रम। इसे हिंदी में सर्कस का ढोल कहते हैं। इससे तेज आवाज आती है। ये सर्कस का ढोल है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है बलून। इसे हिंदी में गुब्बारा कहते हैं। ये हवा से भरता है। ये गुब्बारा है। अब ये देखो बच्चों, ये है एनिमल हुप। इसे हिंदी में जानवरों का घेरा कहते हैं। इससे जानवर कूदते हैं। ये जानवरों का घेरा है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है रिंग मास्टर हैट। इसे हिंदी में रिंग मास्टर की टोपी कहते हैं। ये खास पहचान होती है। ये रिंग मास्टर की टोपी है। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है कॉस्ट्यूम। इसे हिंदी में पोशाक कहते हैं। कलाकार इसे पहनते हैं। अब ये देखो बच्चों, ये है विसल। इसे हिंदी में सीटी कहते हैं। इससे संकेत देते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है स्पॉटलाइट। इसे हिंदी में तेज रोशनी कहते हैं। ये कलाकार पर पड़ती है। ये स्पॉटलाइट है। है। अब ये देखो बच्चों, ये है स्विंग। इसे हिंदी में झूला कहते हैं। इस पर हवा में झूलते हैं। ये झूला है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है बैलेंस बोर्ड। इसे हिंदी में संतुलन बोर्ड कहते हैं। इस पर खड़े होकर संतुलन बनाते हैं। क्या पता, ये बैलेंस बोर्ड है। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है क्लाउन शूज। इसे हिंदी में जोकर के जूते कहते हैं। ये बहुत बड़े होते हैं। ये जोकर के अब ये देखो बच्चों, ये है टिकट। इसे हिंदी में टिकट कहते हैं। इससे सर्कस देखने जाते हैं। ये टिकट है, ओगोर है।